अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देसी फूड में खुश आमदीद। आज हम बनाएंगे नमकीन चिकन कढ़ाई। बहुत ही मज़े की बनती है। देखिए, आइए शुरू करते हैं। कढ़ाई में हम कुकिंग ऑयल शामिल करेंगे और इसको थोड़ा सा गरम करेंगे और हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। हमने यहाँ पर 1 किलो चिकन लिया है। चिकन को थोड़ी देर हम ब्राउन करेंगे ऑयल में और कोशिश ये करनी है कि हम तेज़ आग पर इसको हम ब्राउन करें ताकि इसका जो पानी है वो अच्छी तरीके से खुश्क हो जाए। ये देखें, पानी तकरीबन खुश्क होने के करीब आ गया है और कलर चेंज हो रहा है इसका। चिकन को थोड़ी देर हम ढक देंगे, 2 मिनट के लिए इसको पकाएंगे। अब इसको खोल के चेक करते हैं। जी, तो चिकन तकरीबन गल चुका है। थोड़ी देर हम इसको चलाएंगे, थोड़ा अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। जो पानी है वो अच्छे तरीके से खुश्क हो जाए इसमें। पानी तकरीबन खुश्क हो चुका है सारा। अब हम इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट वो ऐड करेंगे। 2 खाने के चम्मच हमने इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करना है ताकि जो चिकन की स्मेल है वो ख़त्म हो जाए इससे, लहसुन अदरक से। इसको थोड़ा सा हम चलाएंगे ताकि लहसुन अदरक अच्छे तरीके से इसमें मिक्स हो जाए। और फिर बाकी के मसाला जात इसमें ऐड करेंगे। इसमें हम 3 अदद टमाटर इस तरीके से काट कर इसके ऊपर रख देंगे और इसको ढक देंगे। 5 मिनट कम से कम हमने इसको ढकना है ताकि जो टमाटर हैं उनका छिलका हम उतार लें। इस तरीके से हम इसका छिलका सारा उतार लेंगे ताकि टमाटर मैश हो जाए। छिलका गलता नहीं है, इसलिए हम छिलके को उतार लेंगे। और टमाटरों को हम 2 मिनट तक चिकन के साथ भूनेंगे। जब सारा कुछ अच्छी तरह मिक्स हो जाए तो हम इसमें 1 चम्मच खाने का चम्मच काली मिर्च ऐड करेंगे और आधा खाने का चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे। थोड़ा सा हम इसके अंदर धनिया पाउडर जो है वो शामिल करेंगे, तकरीबन चौथा हिस्सा, और इसको अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छी तरह हम भून लेंगे। पाँच मिनट इसको आप भूनें ताकि अच्छी तरीके से सारे मसाले इसमें मिक्स हो जाएं। अब इसमें दही डालेंगे हम। दही तकरीबन इसमें मैंने 100 ग्राम इस्तेमाल की है। 100 ग्राम दही डाली है। दही डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और दही डालते वक्त एक बात का ख्याल रखना है कि आग जो है वो स्लो रखनी है। अगर तेज़ आग रखेंगे तो इसमें गुठलियाँ बन जाती हैं दही की। तो स्लो आग कर कर आप दही डालें, जब भी डालें इससे गुठलियाँ नहीं बनती। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद 1 मिनट के लिए इसका हम ढकना ढक कर इसको छोड़ देंगे। अब इसका ढकना हटा के हम इसको देखेंगे। जी, तो ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है हमारी चिकन कढ़ाई। दही का पानी जो था बिल्कुल खुश्क हो चुका है और अल्हम्दुलिल्लाह देखें कैसा रंग आया है इसका।
माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही उम्दा खुशबू आ रही है। इसके ऊपर हम थोड़ी सी गार्निशिंग कर लेंगे, हरा धनिया हम इसके ऊपर डाल देंगे। हरे धनिए से एक तो खुशबू आएगी इसमें, दूसरा इसकी गार्निशिंग अच्छी हो जाएगी। हरे धनिए के साथ साथ थोड़ी सी हरी मिर्च बारीक कटी हुई वो हम इसमें डाल देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह नमकीन चिकन कढ़ाई हमारी बिल्कुल तैयार है। देखिए माशाल्लाह कैसा ज़बरदस्त कलर आया है और कितनी खूबसूरत है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे और टेस्ट करते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इसको खाकर चेक करते हैं। बहुत ही नरम और देखें कैसा बेहतरीन गोश्त गला हुआ है माशाल्लाह। बेहतरीन जायका, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन जायका है। ये देखें कितना बेहतरीन तरीके से गोश्त गला हुआ है और बहुत ही उम्दा जायका है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।